आप सभी से हम अनुरोध करते हैं कि इस कार्यक्रम को आप जरूर समझें ताकि आप अपने जीवन में तमाम उन रोगों को जड़ से दूर कर सकें। और इन सभी विषयों में हमारा मार्गदर्शन करते हैं जाने माने असाध्य रोग निवारक गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। आइए सबसे पहले गुरु जी का स्वागत करते हैं और कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। गुरु जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार। ये कार्यक्रम आप सभी के लिए है और हम चाहते हैं कि आप इस कार्यक्रम का हिस्सा बने। यदि आपके साथ किसी भी तरह का रोग है, कोई भी शारीरिक कष्ट है, तो आप इस कार्यक्रम में सीधे जुड़ सकते हैं। फोन उठाएं, हमें कॉल करें या आप हमें व्हाट्सएप के जरिए अपना संदेश भेज सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज के एक मुख्य विषय पर चर्चा। गुरु जी, आज के इस अंक में हम बात करेंगे खांसी को लेकर। हालांकि हमने अपने पूर्व कई अंकों में भी बात की है। खांसी के अलग अलग प्रकार होते हैं, लेकिन आज हम हर तरह की खांसी को समेटते हुए बात करेंगे। खांसी का ना रुकना, ये एक ऐसी गंभीर समस्या हो जाती है और खास तौर पर तब होती है जब खांसी एक बार शुरू हुई और इतनी जोर से होती है कि कभी कभी तो व्यक्ति सांस ले भी नहीं पाता है और बहुत सारी दिक्कतें हो जाती है। क्या है ये समस्या? देखिए, ठंडी चीज़ों का सेवन, कूलर, फ्रिज का इस्तेमाल ज़्यादा, इससे गले के अंदर और फेफड़ों में जो ठंड लगती है, इससे खांसी बहुत भयंकर होती है। इसमें बलगम भी होता है और सूखी खांसी भी अच्छी होती है। और एक बार खांसी स्टार्ट हो जाए तो पेशाब भी निकल जाता है, टट्टी भी निकल जाती है, खांसी रुकने का नाम नहीं लेती। अब इसमें एक ने कई किस्म की परेशानियां पैदा होती हैं, परंतु खांसी रोकने के लिए एक ने हमारे पास सैकड़ों नुस्खे हैं। परंतु अभी जो मैं आपको नुस्खा बताने जा रहा हूं, इसमें 5 चीज़ें हैं: सौंठ, काली मिर्च, पीपल और बायोडीन, शहद। सौंठ, काली मिर्च, पीपल, बायोडीन बराबर मात्रा में लें, पीस कर इनका पाउडर बना लें। 1 चम्मच पाउडर में शहद मिला के इसको चाटने से जैसे जैसे अंदर ही जाता है शहद और ये दवाइयाँ, वैसे वैसे खांसी आपकी ऐसे समाप्त होती है जैसे जलती अग्नि में पानी डाल के अग्नि शांत होती है। और जब भी आपको खांसी उठने लगे फिर दोबारा इसी को अपनाओ और ठंडी चीज़ें और चिकनाहट, इसको बिल्कुल बंद कर दें। अब खाना जो आपने खाना है वो उबला हुआ खाना खाना, उसमें छौंक नहीं लगाना। रोटी जो आपने खानी है उसकी चोकर नहीं निकालनी। दाल या सब्जी जो लेनी है उसका छिलका नहीं उतारना। और इसमें काला नमक या सिंधा नमक, काली मिर्च और हल्दी डाल के उबालना है इसको, और इसमें मसाला कोई नहीं डालना। जब आपका दाल सब्जी तैयार होगी, ये भी आपने अमोनिया के बर्तन में नहीं बनानी। मिट्टी का बर्तन हो तो सोने पे सुहागा, नहीं तो कलाईदार पीतल का हो या तांबे का हो या फिर स्टील का हो, उसमें बनाना। जब आप इसमें बनाएंगे और पक गई, नीचे उतार ली, अपनी जो भी नाज कोई भी लिया है उसकी रोटी बनाए, और रोटी बना के गर्म गर्म रोटी थाली में रख दे और उसके ऊपर दाल सब्जी जो बनाई उसको रख दे। अब उसमें लहसुन, प्याज, अदरक का रस जो आपने पानी में मिला रखा, उसका कचरा जो आपके पास बचा है वो भी उसी में डाल दें। और पहले मसाला पीस के रख लें, जिसमें सौंठ, काली मिर्च, जीरा, सौंफ, दालचीनी, बड़ी इलायची, चुटकी भर उसको डाल दें। लाल मिर्च, हरी मिर्च का प्रयोग बिल्कुल ना करें, आयोडीन नमक का प्रयोग बिल्कुल ना करें। अब इसको जो आप खाएंगे तो 2-4 ग्राही खाना खा के 2 घुट पानी पीना, जो आपने लहसुन, प्याज, अदरक का रस बना के रखा है।
जब आप इस खाने को खाने में और पानी पीने में 1 घंटा लगा देंगे तो आपका खाना भी अच्छा पचेगा और गले में, फेफड़ों में जो इन्फेक्शन था उसमें परिवर्तन आना शुरू होगा। फिर उसके बाद दांतन कूड़ा करके 5 मिनट के लिए आप वज्रासन बैठ जाएं। 5 मिनट के बाद उठ के, दिन का टाइम है तो कम से कम 15 से 20 मिनट तक आप थोड़ा सा टहल लें। फिर 20 मिनट के लिए आप शवासन लेट जाएं। 5 मिनट के लिए बाईं साइड करवट लें, 3 मिनट के लिए दाईं साइड करवट लें, फिर सब आसन लेट के बाईं साइड को करवट लेके उठें। आपको शरीर में इतना हल्कापन आएगा जैसे आप 8 घंटे की निद्रा पूरी करके उठे। अब खाना खाने के ठीक घंटे 1.5 घंटे बाद जो आपने ये चूर्ण बना रखा है, सौंठ, काली मिर्च, पीपल, बायबड़िंग, 1 चम्मच लेके शहद मिला के फिर उसको चाटना है ताकि आपको खांसी ना उठे। अब शहद असली होना चाहिए, नकली नहीं। यदि शहद ना भी मिले तो आप ऐसे मुंह में डाल के ऊपर से गुनगुना पानी पी लें तो आपको खांसी नहीं उठेगी। और ये खांसी इतनी भयंकर होती है, यदि ठीक ढंग से इलाज न किया जाए तो रोगी को बैठ के रात काटनी पड़ती है, सो नहीं सकता। जैसे लेटेगा तो उसका सांस रुक जाएगा। और ऐसे भी खांसी उठते समय ठीक ढंग से यदि आपने दवाई नहीं ली तो आंखें तो बाहर को निकलती हैं और टट्टी पेशाब भी ऐसे बहता है जैसे आपको होश ही नहीं है। परंतु जो नुस्खा मैंने बताया आपको, सौंठ, काली मिर्च, पीपल बड़ी वाली और बायोडिक बराबर मात्रा में पीस के रखें तो अंदर जाके रोग को ऐसे चाटती है जैसे नीम को लकड़ी को चाटती है। परंतु ये क्रिया आपको कम से कम 15 दिन तो लगातार करनी है। यदि बीमारी आपकी पुरानी है तो महीना 1.5 महीना भी लग जाएगा। परंतु इसमें किसी किस्म की थानक्या करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं नाड़ी वैद्य हूँ, जड़ी बूटियों से इलाज करता हूँ और जिसका इलाज पूरे संसार में कहीं नहीं, उसका इलाज मेरे पास है। परंतु यहाँ ना तो रोगी को मुंह से बोलना पड़ता मुझे तकलीफ है, ना कोई टेस्ट रिपोर्ट लानी पड़ती है। यहाँ का नियम है कि बुधवार की मैं छुट्टी रखता हूँ, गुरुवार से लेकर मंगलवार तक नाड़ी परीक्षण करता हूँ। जिस दिन आपने नाड़ी परीक्षण के लिए आना उस दिन रात्रि 10 बजे तक खा पी के दातन कूला करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहना। सुबह जब तक नाड़ी परीक्षण कराए 1 बूंद भी पानी मुंह में नहीं जाना चाहिए। 9 से 10 के अंदर जब आपका नामकरण हो जाए, 10 से 12 में नाड़ी परीक्षण करूंगा तो नाड़ी परीक्षण में मैं बोलूंगा कि आपको ये बीमारी इतनी पुरानी है। फिर उसके अनुसार दवाइयाँ दूंगा। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं, दांत मंजन है। जब ये दवाई आप लेंगे और खाएंगे तो पहले दिन आपको कम से कम 20% आराम तो परमानेंट मिल जाएगा। और फिर दवाई नियम से खाते हैं, परहेज करते हैं तो 15 दिन में आपको 50 से 60% आराम मिलेगा। 1 महीने में रोग समाप्त होगा, दवाइयाँ बंद हो जाएगी।